हेलो एवरीवन, माय नेम इज सक्षम। वेलकम टू माय न्यू अनदर वीडियो। तो गाइस, आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एयर बलून हेलीकॉप्टर। तो चलो फटाफट से इस वीडियो कर देते हैं स्टार्ट।
छोड़ रहा हूँ। अब देखो आप ये कैसे चलता है वो। तो गाइस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल पे नए हो तो चैनल को कर दो सब्सक्राइब और ऐसे मस्त मस्त अमेजिंग वीडियोस के लिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।